Uh, मैं बिनत जैन वसीम मैं मेरा मैं मैंने आपसे दो सवाल पूछने थे अगर आपके पास टाइम हो तो मैं पहला सवाल मेरा ये है कि ज, ज, जैसे कि आपको पता है एवरी थिंग एज ए क्रिएटर जैसे कि अगर आप जिस डिवाइस पर मेरे से बात बात कर रहे हैं उसका भी एक क्रिएटर है तो ये कैसे हो सकता है कि अल्लाह ताला का कोई क्रिएटर नहीं है लाइक like, ऐसा तो नहीं है ना आप मेरे अल्फाज को गलत ना लीजिएगा जैसे आ, ऐसे ही अल्लाह ताला प्रकट हो गए कहीं से ऐसा तो नहीं ना हो सकता मतलब कि कुछ ये बात आज तक मेरे समझ नहीं आई मुझे या लेकिन जो क्रिएशन का जो मामला है ना क्रिएशन का किसी भी चीज को किसी भी चीज के साथ जो है ना वो उसकी सोर्स से इकट्ठा करना इसको क्रिएशन कहते हैं फॉर एग्जांपल मैंने एक मशीन बना ली तो मशीन के अंदर जो कुछ भी है ना वो बाय द एंड ऑफ द डे एटम्स इलेक्ट्रॉन्स प्रोटॉन्स ही है ना उनको इकट्ठा किया गया ना जी जी समझ से अभी जी आ,

हालांकि जो क्रिएशन का जो मामला है ना ये भी इट्स दिस वेरी कहते हैं ना मुस्तवर कि अल्लाह ताला ताला सबसे पहले इनविजन किया मुसलमानों को ये बात फलसफे में बताई जाती है मैं अभी फलसफा नहीं खोल रहा कि हम जितने भी लोग हैं ना ये असल में अल्लाह जहन में ओके ओके सो हम क्योंकि क्रिएट द क्रिएशन है और हम देखते हैं क्रिएशन हुई हुई है पहले से सारा कुछ तो भी थिंक नो इनेवर एवरीथिंग हैज बी क्रिएटेड नो नो एवरीथिंग डस नॉट हैव टू बी क्रिएटेड मैं आपको बहुत बहुत जनरल बात कर रहा हूँ क्योंकि मैं एक बड़ी वैरायटी ऑफ मतलब डिफरेंट लेवल के लोग इस ऑडिटिस में बच्चे भी हैं लड़के लड़कियां और बुजुर्गान सो मैं आपको फलसफे के अंदर नहीं जा रहा हूँ इसका फिलोसॉफिकल आंसर कोई और है मैं आपको बहुत सिंप्लीफाइड आंसर दे रहा हूँ कि अल्लाह ताला इज द फर्स्ट बीइंग हु स्टार्टेड दिस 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 आर्ट ऑफ क्रिएशन ना उसके बाद से सारी चीजें रिक्रिएट हुई हैं क्रिएट नहीं हुई इंसान तो कुछ भी क्रिएट नहीं करता ना फॉर mm. एग्जाम्पल मैंने लैपटॉप बनाना है ना किसी ने तो लैपटॉप बना बनाया होगा ना इसके ऊपर सेशन चल रहा है तो लैपटॉप के लिए जो जितने भी मुरक्कात है ना वो पहले से क्रिएटेड थे सो आई जस्ट रिक्रीएटेड ऑल ऑफ देम एंड रीअरेंज देम हम ओके सो वी डोंट क्रिएट वी रीक्रीएट अल्लाह इज द ओनली बीइंग हु क्रिएट्स एवरीवन एल्स रीक्रीएट्स आपसे एक और सवाल था मैं पूछना चाह रही थी कि म्यूजिक uh, हराम है मतलब आपकी उम्र कितनी पहले बताएं मेरी उम्र 15 साल है अच्छा तो ये हराम हलाल के क्वेश्चन जो है ना जितने भी हैं ये आपने ना मुझसे नहीं पूछने ओके okay? वो गए, अच्छा या क्योंकि ये, ये सवाल जो है ना ये आपने उस बंदे से पूछने जो क्वालिफाइड टू आंसर दिस क्वेश्चन है आई एम नॉट क्वालिफाइड टू आंसर हराम हलाल क्वेश्चन ओके okay? उसको मुफ्ती कहते हैं मुफ्ती ओके okay? जैनब जी मुफ्ती इज द पर्सन हु हैज अ सर्टिफिकेट ही स्पेंट ड decades अंडरस्टैंडिंग दिस को और मुझे दोनों को जो इल्म है ना इस बारे में कि म्यूजिक को हराम ही करार दिया गया है ओके okay. मगर ये क्यों और अच्छा। क्या ये हराम है कि नहीं है ये इसकी लेजिस्लेशन क्या है हदूद क्या है सज़ा क्या मिलेगी ये सब किसी मुफ्ती साहब से पूछो अच्छा ये तो ठीक है वो हराम हलाल आप नहीं बता सकते पर हम लोग म्यूजिक से दूर कैसे रह सकते हैं मतलब के म्यूजिक तो वो तो सबको पता है एक बुरी बात है वेस्ट ऑफ़ टाइम अल्लाह दूर करता है वो सबको पता है और इसके अलावा अब इंसान कैसे दूर रह सकता है अब इससे आप ये बताए म्यूजिक पहले आया था इंसान पहले आया था इंसान पहले आया था जी तो जब तक म्यूजिक नहीं आया तब तक इंसान क्या करते थे नहीं इंसान करते तो थे पर अब आप आपको पता है ऐसा टाइम है कि हर जगह पे हमें म्यूजिक ड्रामास के लेके ना तक डी एंड ऑल और फिर हमारा नेशनल एंथम हर जगह पे म्यूजिक है हम लोग कैसे बच सकते हैं म्यूजिक से म्यूजिक ने तो हम लोग को ऐसे जकड़ लिया मतलब कि हर हर जगह पे म्यूजिक आप सुने हर जगह पे है अब हर जगह पे हम लोग कानों में उंगलियां डाल के तो नहीं ना सकते ऐसे तो जिंदगी नहीं गुजरेगी ऐसे <laughs> जिंदगी नहीं गुजरेगी सही कहा आपने जैनब कोई आठ नौ सौ साल बाद ना आ, इसी तरह एक सेशन हो रहा होगा पता नहीं उस वक्त क्या जूम की तरह का क्या क्या सॉफ्टवेयर होंगे क्या, क्या दुनिया होगी मगर उस वक्त ना इतने बड़े बड़े गुना आम हो चुके हुए होंगे कि मैं उसका बयान अभी नहीं करना चाहता आपसे बट यू कैन इमेजिन एनी थिंग यू कैन इमेजिन वो आम हो चुका होगा ठीक है तो उस वक्त एक लड़की इसी तरीके से पंद्रह साल की बच्ची पूछेगी किसी भी ऐसे बंदे को जो थॉट बिल्डिंग करने की कोशिश कर रहा है okay? okay? इस वक्त तो ये गुना इतना आम हो चुका है कि हर बंदा कर रहा है तो मैं कैसे बच सकती हूँ ये तो हम बच ही नहीं सकते इससे ठीक है तो मैं और आप इस वक्त बैठ के ना उस हजार साल बाद उस बच्चे के बारे में सोचते हैं उस लड़की के बारे में कि उस लड़की को क्या करना चाहिए उस वक्त वो अलग गुना कर लेना चाहिए सब कर रहे हैं या बिल्कुल सही काम के ऊपर कोशिश करनी चाहिए कि नहीं मैं मैं अकेली भी बच गई ना तब भी गलत नहीं करूंगी क्योंकि मुझसे मेरा अपना सवाल होगा इसलिए नहीं होगा कि दुनिया क्या कर रही थी मुझसे सवाल होगा कि तुमने क्या किया पर अगर अब देखिए आपको, आपको मेरी अगर... हाँ जी वो तो ठीक है वो तो ठीक है पर ये देखें अब कल मेरी दोस्त आके मुझे कहती है कि तुझे पता है वो तल जुम का नया रैप आया जाके सुन अब मैं खुद को कैसे रोकूं मैं भी तो बचपन से म्यूजिक सुन रही हूँ मैं घर में उसी उसी माहौल में पर, आ, बड़ी हुई हूँ अब कोई मेरे पास ऐसा गाना गाए जो मुझे आता है तो फिर मेरे तो अब मैं इतना तो कंट्रोल नहीं है ना मेरा खुद पे कि मैं खुद को रोक सकूँ वो गाना गाने से अभी थोड़ी देर पहले मेरी एक कजन बैठ के टेलर फिर तो डॉक्यूमेंट्री देख रही थी अब अब मैं कैसे खुद को अब मेरे घर में है, मेरे ये। ऐसा मुझे करना ही करना है मुझे म्यूजिक सुनना ही सुनना है मैं बचना चाहती हूँ पर मुझे समझ नहीं आ रही मैं बचूं कैसे आ, कैसे बचते है बताता हूँ बताता हूँ बहुत अच्छा सवाल बात को जब बुराई आम हो जाए ना तो बुराई फॉलो नहीं कर सकते हम ठीक है हम क्या कर सकते हैं फिर हम बुराई को खत्म करने के लिए पहला कदम उठा सकते हैं ठीक है और फिर जब पहला कदम उठाएंगे ना आप तो आपको चूंकि ये सही बात है कि बुराई खत्म करनी चाहिए हर एक को पता है बुराई खत्म करनी चाहिए तो अंदर से सबकी आवाजें आना शुरू हो गई अगर जैनब ने शुरू कर दिया तो मैं भी शुरू करूँ ठीक है इस तरीके से ना एक से दो और दो से चार और आप मैं बयान नहीं कर सकता इतनी जल्दी चार सौ जहन पैदा हो जाएगी ना दुनिया में के, के अगर वो कर रही है ना तो मैंने भी करना है मैंने भी बुराई खत्म करनी है इस तरीके से जब तक आप एक्शन में नहीं ना लेके आएंगी तो आपके दिल में बुरा जानने की वजह से लोगों ने म्यूजिक नहीं छोड़ना या कोई भी गुना नहीं छोड़ना म्यूजिक को तो एग्जाम्पल के तौर तो पर हम ले रहे ना सो इफ यू हैव अ वर्ल्ड पूरी दुनिया विच इज एनगल्फ पूरी तरह छा चुका है कोई एक गुना उसके ऊपर तो उस गुना की कोई जस्टिफिकेशन इस्लाम नहीं देता इतना खूबसूरत रिलीजन है कि कि वो ये कहता है दुनिया सारी की सारी सारी की सारी दुनिया अगर एक गलत काम शुरू कर दे तो उस वक्त सबसे ज्यादा अजर उस बंदे को मिलता है कि जो सबसे पहला स्टेप लेता है कि मैंने रोकना है अगर दुनिया सारी की सारी अच्छा काम कर रही हो तो कोई बंदे को वो वाला जर्नी मिल सकता वो वाले रैंक और वो वाली क्लोजनेस नहीं मिल सकती अल्लाह की जो कि फॉलो कर रहा हूं सारे अच्छा कर रहे हैं तो मैं भी कर लेता समझे सो दिस इज द टाइम विच इज द द टाइम फॉर द पीपल हम हम वी आर द लकीस्ट पीपल के जिसमें ऐसे ऐसे गुनाह भी आम है कि अगर हम इसके खिलाफ पहला कदम उठाए ना कि मैं खुद ये काम नहीं करूंगा So एलिवेटर नहीं ऊपर वाली मंजिल में जाते सो माला में। बिल्कुल इस से हम जन्नत के रैंक में ऊपर चढ़ रहे होंगे समझिए सो इट इज अ परिक्सिव एंड दिस इज द राइट एज जो एज द परफेक्ट एज अगर आपका हो गया कि जैसी बुराई आई तो आपको पता चलेगा कि मेरे सामने जन्नत के पूरे के पूरे टावर सामने आ गए और पहली दफा मुझे एलिवेटर का बटन नजर आ रहा है कि अगर मैंने इस एलिवेटर में बैठ गई ना तो ये डायरेक्ट ऊपर तक लेके जाएगा ना सीढ़ियां चढ़नी पड़ेंगी अगर सारे के सारे लोग ठीक कर रहे हो ना तो सीढ़ियां चढ़ के ऊपर जाना पड़ता है और सारे बुरे कर रहे हो ना तो एलिवेटर का बटन मिल जाता है अब मैं अकेली हूं जो कि मैं ऊपर जाऊंगी क्योंकि बाकी सब लोग तो उसको आम और कैजुअल लेना शुरू